बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम तमाम भाई। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपको पट्ठे दिखा रहे हैं जी राजनपुरी प्योर गुलाबी में। और इनमें माशाल्लाह कुछ दो दांत हैं और बकाया खीरी भी हैं। और क्वालिटी भी देखें माशाल्लाह, प्योर गुलाबी राजनपुरी हाइट में, लंबाई भी देखें, खूबसूरती आपके सामने माशाल्लाह देख सकते हैं। तो वीडियो एंड तक देखें, लाइक करें और शेयर करें। जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह वो रब्ता नंबर मेरा लिख लें 0316 74 78 083। और मेरा अपना नंबर जो है ना वो 0336 80 56 786 है। तो इन नंबरों पर अभी कॉल करें। अगर जिस भाई को चाहिए पूरे पाकिस्तान में कार्गो भी दे देंगे आपको इंशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी क्रॉस के काबिल एक बड़ा ब्रीडर। और ये अल्हम्दुलिल्लाह पट्ठों की गिनती करके बताते कितने पट्टियाँ हैं। 2 4 6 8 10 12 14 पट्टियाँ हैं। 14 फीमेल है अल्हम्दुलिल्लाह। और ख़ूबसूरत माशाल्लाह अच्छी हाइट लेंथ गुलाबी और अच्छी क्वालिटी में अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। न्यू वीडियो बना रहे हैं आज 3 तारीख की अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत प्यारी खूबसूरत क्वालिटी। तो प्राइस वगैरह भी आपको साथ बताते हैं और एक एक करके भी आपको दिखाते हैं। तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। कली कली पार्ट छोड़ जा रहे थे। ये देखें जी माशाल्लाह नंबर 1 पे ये पार्ट जा रही है, छोड़ यार नहीं थे। गुलाबी लंबे कान, हाइट खूबसूरती देखो जी। और ये नंबर 2 पे सारी क्रॉस होने के काबिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर 3 ये जा रही है माशाल्लाह। नंबर 4 ये जा रही है। तोता फेस है, सारी गुलाबी में माशाल्लाह मौजूद है और ख़ूबसूरत क्वालिटी। 5वें नंबर पर ये है, 6ठे पर ये आ रही है और 7वें नंबर पर ये आ रही है। और ये 8वें नंबर पर अल्हम्दुलिल्लाह। हाइट भी देखें, खूबसूरती भी देखें माशाल्लाह। और जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह ये 23 हज़ार में आपको मिल जाएंगे 23 में। और गुलाबी बहुत प्यारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। मेरा नंबर लिख लें 0336 80 56 786। माशाल्लाह खुद देखें माशाल्लाह बहुत प्यारी तोता फेस में, सारी क्रॉस होने के काबिल हैं और फुल बड़े साइज़ में। जिधर भी आप इनको पालना चाहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह पाल सकती हैं। कोई बीमार नहीं है, कोई कुछ नहीं है, एक्टिव और सेहतमंद जानवर है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी लो यार माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी चीज़ है। ये देखें चलो टोरोने को, ये देखें जी चला फिरा के आपको दिखा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सारे जानवर खूबसूरती और क्वालिटी और हाइट लेंथ देख सकते हैं। 14 फीमेल हैं, 23 हज़ार रुपये की एक है। और मज़ीद कमी पेशी भी हो जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। भी रब्ता करें, पूरे पाकिस्तान में कार्गो सर्विस करवाएं। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान की न्यू वीडियो। 20 लें, 30 लें, 50 लें, 100 लें, 70 80 जितनी भी जानवर आप रखना चाहते हैं आप हमारे फार्म सार अल्हम्दुलिल्लाह ख़रीदारी कर सकते हैं। अच्छी नस्ल की पट्टियाँ और प्योर गुलाबी राजनपुरी क्वालिटी में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास मिल जाती हैं आपको। ये देखें माशाल्लाह सारी ज़बरदस्त और प्योर में है। एक ब्रीडर इनमें छोड़ देंगे अल्हम्दुलिल्लाह 50 हज़ार वाला ना, फिर अल्हम्दुलिल्लाह सारे बच्चे लेने होंगे इंशाल्लाह। एक साल में अल्हम्दुलिल्लाह आपको काफ़ी सारा फ़ायदा देगी अल्हम्दुलिल्लाह। ये बकरियाँ प्योर गुलाबी, हाइट भी देखें, खूबसूरती भी चेक करें। इसमें 25-26 हज़ार वाली भी फ़ीमेल हैं अकेली। लेकिन आपको लाड में अल्हम्दुलिल्लाह 23 बोला है, कमी पेशी भी कर लेंगे। रब्ता नंबर 0336 80 56 786। सजावल गोट फार्म डेरा गाजी खान मेरा फार्म है। ये देखें जी माशाल्लाह क्या बात है, बेहतरीन माशाल्लाह खूबसूरती देखें, क्वालिटी चेक कर लें।